अरे चचा दोस्तों हट जाओ, वीडियो लास्ट 15 तक अगस्त की देखना, रैली बहुत ही आ ज्यादा रही है। मजा आने वाला है। ये बंद करो यार, कैसे भारत देखो माता भाई। की जय। अरे कहाँ गया इसका ड्राइवर? 15 अगस्त के प्रोग्राम में जाना है। ड्राइवर साहब कौन से खोपचे में हो? भैया मुझे चलाना आती है। अबे तो चलाना फिर। ए चिंटू उठ, प्रोग्राम में जाना ये है, चल। मैं कार तो नहीं जाऊँ, ट्रैक्टर वहाँ उठा लिया लड़कियाँ है, नहीं मुंह आएगी। फाड़ अरे लेगा भाई। आएगी, वो भी एकदम फटाका बन के। चल ये चलो काम चलो, कर जल्दी से ध्वजारोहण करो। अरे विधायक जी जल्दी करो। हाँ बस हो गया। भारत माता की जय, वंदे मातरम। भाइयों देश को तो आजादी मिल गई, लेकिन मुझे मेरी पत्नी से आजादी इसको दिला भी दो। क्या आजादी बोला? दिला दो अरे भाई। बचा